और कोर्ट कफ सिरफ मामले पर सीएम योगी आदित्यनाथ ने कहा कि शिकायत के बाद सख्त कार्रवाई की जा रही है और कई लोगों की गिरफ्तारी की गई है। पकड़े गए आरोपियों के संबंध एसपी से है, ये सीएम योगी आदित्यनाथ ने कहा। और नशीले कफ सिरप के तार एसपी से जुड़े हैं और हर माफिया का संबंध समाजवादी पार्टी से, ये सीएम योगी आदित्यनाथ ने कहा। किनके पास कितना धन सब सामने आएगा। तो देखिए, जिस तरह से विपक्ष इस पूरे मामले पर सरकार से सवाल पूछ रहा था, तो उसके बाद मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने भी बड़ा बयान दिया। एक औषधि है जिसका निर्माण कोडीन युक्त कफ सिरप यानी गंभीर खांसी के लिए कफ सिरप बनाने के लिए उपयोग होता है, लेकिन यह कफ सिरप तमाम जगहों पर नशीले पदार्थों के रूप में इसके दुरुपयोग की शिकायतों के बाद इस पे हम लोगों ने कार्रवाई की थी, क्योंकि अवैध रूप से इसकी तस्करी की शिकायतें आई थी। ये कार्रवाई उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा एफएसडीए, यूपी पुलिस और एसटीएफ इनके द्वारा प्रारंभ की गई है, जिसमें अब तक हम लोग काफी बड़े पैमाने पर इसके अवैध तस्करी के प्रकरण को पकड़े हैं और इसमें व्यापक गिरफ्तारियां भी हुई हैं। यह हर व्यक्ति जानता है कि हर माफिया के संबंध समाजवादी पार्टी से रहे हैं, लेकिन प्रारंभिक जांच में सामने आया है कि उससे जुड़े हुए जिन अभियुक्तों को एसटीएफ या यूपी पुलिस की कार्रवाई में पकड़ा गया है, उनके कुछ संबंध समाजवादी पार्टी से सामने आए हैं और समाजवादी पार्टी जो अपने कार्य के अनुरूप जिसका जो बदनाम हो चुकी है और पहले से कुख्यात है, इस पूरे मामले में भी उसकी संलिप्तता आएगी। इनके अवैध रूप से तस्करी के साथ साथ इससे जुड़े हुए अन्य जो महत्वपूर्ण पहलू होंगे, किन किन लोगों के पास से धन गया है, ये बातें भी सबके सामने आएंगी और इस बारे में पूरी रिपोर्ट आने के बाद ही इसके बारे में कुछ कहा जा सकता है। लेकिन ये जरूर मैं कह सकता हूँ कि जो सपा प्रमुख के द्वारा कहा जा रहा है, ये वही स्थिति है कि यही कसूर मैं बार बार करता रहा, धूल चेहरे पर थी और आईना साफ करता रहा। यानी फोटो इनकी है उन माफियाओं के साथ, तो स्वाभाविक रूप से अवैध लेन देन में भी संलिप्तता कहीं ना कहीं सामने आएगी। तो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कई बड़ी बातें कही और कहा कि हम तो पूरी तरह से आरोपियों के खिलाफ कार्रवाई सख्ती के साथ कर रहे हैं, लेकिन जब भी इस तरह के मामले सामने आते हैं तो समाजवादी पार्टी का कनेक्शन सामने आता है। और उन्होंने कहा कि इन आरोपियों के साथ समाजवादी पार्टी के लोगों के साथ संपर्क जो है वो सामने आए हैं। आपके मोबाइल पर तुरंत आएगी ब्रेकिंग न्यूज। स्क्रीन पर सबसे पहले दिखेगी बड़ी खबर, देश दुनिया की हर खबर एक जगह। अब आपके मोबाइल पर तुरंत फटाफट इंस्टॉल कीजिए न्यूज़ नेशन ऐप और रखिए खुद को अपडेट।